Hi, welcome back. After a long time, I am making this video. Around 10 days ago. It's a wonderful question. This question is asked by Aman, one of my students from Bihar. तो एक क्वेश्चन क्या है जरा देखते हैं कि अमन से पूछा है तो आंसर देना ही पड़ेगा. ही इज माई वन ऑफ माई फेवरेट स्टूडेंट अमन फ्रॉम बिहार. क्वेश्चन ये है कि अ थिन यूनिफॉर्म बार, दिस इज द यूनिफॉर्म बार, लाइज ऑन अ फ्रिक्शनलेस सरफेस, हॉरिजॉन्टल सरफेस पे पड़ा हुआ है. इट्स मास इज 0.16 kg एंड लेंथ इज √3 meter. टू पार्टिकल ऑफ मास 0.8 kg ईच, this is 0.8 kg here and 0.8 kg each, are moving with a velocity 10 meter per second and 6 meter per second. They collide at A and B. The distance where it collide is 0.5 meter from the center of mass. You have to find the loss of kinetic energy. अगर क्वेश्चन को समझे तो एक बार पड़ी हुई है हॉरिजॉन्टल सरफेस के ऊपर, दो मासेस उसके ऊपर कोलाइड कर रहे हैं विद वेलोसिटी साइमल्टेनियसली, इकट्ठे जाके टकराते हैं. एक की वेलोसिटी है 10, दूसरे की है 6. आपको लॉस ऑफ किनेटिक एनर्जी फाइंड करना है. मींस क्वेश्चन इज नॉट इजी एंड वेरी वंडरफुल. इस क्वेश्चन को करने के बाद, समझने के बाद, बहुत सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाले हैं. इट्स मीन्स मल्टीपल कॉन्सेप्ट क्वेश्चन. तो इसको हम सिस्टमेटिक वे से करते हैं, बारी बारी एक एक स्टेप उठाएंगे. तो इफ यू वांट टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, इफ यू वांट टू टेक अ चैलेंज, यू कैन सॉल्व. चलिए देखते हैं इसको जरा. टू पार्टिकल है जिनका मास है 0.8 kg एंड 0.08 kg ईच. तो सबसे पहले अगर हम देखें मोमेंटम रिमेन कंजर्व, जब ये बॉडी पे टकराएगा, दिस इज इट इज हैविंग वेलोसिटी 10, इट इज हैविंग वेलोसिटी 6. व्हाट इज इट गोइंग टू हैपन, एक्चुअल में क्या होने वाला है व्हेन इट कोलाइड. आई मेक द फिगर हियर. व्हेन द बॉल विल कोलाइड, बिकॉज द मोमेंटम ऑफ द अपर बॉल इज मोर एंड द लोअर बॉल इज लेस, तो कुछ ऐसा होगा, इट विल टर्न लाइक दिस. ये इस टाइप से टर्न होने वाला है. हा के ना, जैसे कोलाइड किया इट विल टर्न, इट विल मूव लाइक यहां कोलाइड किया, इट विल मूव एंड इट विल टर्न, कुछ ऐसा होगा. Like this, initial position, collide, and it turn like this. So the center of mass will have linear motion. So momentum remain conserved. So we are shuru kar rahe hain. So what is initial momentum? 0.08 into 10 plus 0.08 into 6 is equal to what? Momentum of this bar, momentum of this rod. Uska momentum kitna hai? But both the ball stick to the rod. Kitna hai? 0.16 plus 0.08 plus 0.08 into velocity of center of mass. Let VCM is the velocity of center of mass. Initial momentum किसका लिया हमने? इन दोनों ball का. Final किसका लिया? जब वो stick कर गया, stick करने के बाद वो ऐसे move किया, पर हमने भी center of mass को लिया सिर्फ. So we considered only linear motion. So it is 0.8 plus 0.48 is equal to
0.32 into VCM. So what is VCM? It's 1.28 upon 0.32. It's equal to 4 meter per second. Center of mass will move with a velocity 4 meter per second. This is very clear. This part is, I guess it's clear. Now, angular momentum will conserve, means initial momentum is equal to final momentum. What is final momentum? It's equal to I into omega. So first we find the moment of inertia of the system. When both the balls stick with the rod, what is the final moment of inertia? What is the moment of inertia? It's I rod plus I balls into 2. What is the rod moment of inertia of the rod? It's ml square by 12. What is moment of inertia of balls? It is mr square into 2. What is the mass of the rod? Mass of the rod is 0.16. L is root 3 upon 12. This is 0.08 R. It collide at a distance 0.5 meter into 2. So this is your 0.04, because it's a 4, so 0.04 plus 8 by 100 into 25 by 100 into 2. So when you solve 0.04, 25 into 8, 200, 200 into 2, 400 upon, so it is again 0.04. So it comes out 0.08 kg meter square. So I system is this much. Then angular momentum is conserved. Initial angular momentum is equal to final angular momentum. Angular momentum is equal to mvr, mass into velocity into radius. This mass into velocity, it's a p into r. So when the upper one is having angular momentum inward, and when we find the angular momentum of lower one, it is outward. Ek angular momentum andar ja raha hai aur ek angular momentum bahar aa raha hai. To wo kya ho jayega? Isliye aapke paas हो जाएगा 0.08 into 0.5 into 10. ये मैंने इसका फाइंड कर लिया 0.08 into 10 into 0.5. नेक्स्ट वाले के लिए माइनस आया क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट है. इफ फर्स्ट इज अलोंग जेड इनवर्ड, देन सेकेंड इज व्हाट? जेड आउटवर्ड. इट्स व्हाट? 0.08 into 0.5 into 6 is equal to I omega. 0.08 into omega. हम क्या कर रहे हैं? हमने ये कहा है कि जब वो स्ट्राइक करेगा तो जो इनिशियल मोमेंटम है, एंगुलर मोमेंटम है, एक का इनवर्ड है और एक का आउटवर्ड है, इसलिए माइनस आया है. और फाइनल क्या हुआ? जब वो स्टिक कर गया, ये रोटेट की है, लेट द रोटेशन की वेलोसिटी क्या है? ओमेगा है. तो कितना आ गया हमारे पास? ये आ गया 0.8 इंटू 100 इंटू 5 इंटू 10 इंटू 10 माइनस 8 इंटू
or we can take this much common also. 10 minus 6 is equal to 0.08 omega. But it's a 40 into 4, 160, 160 upon 1000, 0.16 is equal to 0.08 omega. So this comes out omega is equal to 2 radian per second square, per second. So this is your angular velocity. 2 radian per second से वो rotate करने वाला है. Then further, उसके बाद आप देखो आप जरा, अब हम find करेंगे initial kinetic energy, जो कितनी होगी, half m1 v1 square plus half m2 v2 square, फिर हम final करेंगे final kinetic energy. तो एक बार फिर check कर लेते हैं, अभी तक हमने क्या किया है. पहले हमने कहा कि एक rod है, rod के ऊपर एक ball ऊपर लग रही है, एक ball नीचे लग रही है. तो सबसे पहले हमने मोमेंटम कंजर्व किया, मोमेंटम कंजर्व करके हमने सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकाल दी, पहला पॉइंट. फिर हमने आई निकाला, इट्स एम एल स्क्वायर बाय 12 प्लस एम आर स्क्वायर इनटू 2, वो भी हो गया. देन अब हमें निकालना है, क्योंकि जब वो कोलाइड करेगा वो रोटेट करेगा, तो उसके लिए आपको ओमेगा निकालना पड़ेगा. ओमेगा निकालने के लिए आपने फार्मूला लगाया, इनिशियल मोमेंटम इज इक्वल टू फाइनल मोमेंटम. अब हम क्या करेंगे, अब हम निकालेंगे इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, फिर फाइनल काइनेटिक एनर्जी. जो फाइनल काइनेटिक एनर्जी होने वाली है वो काफी इंटरेस्टिंग होगी. तो व्हाट इज इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, वो तो सिंपल है, हाफ एम एम वन वी वन स्क्वायर प्लस हाफ एम टू वी टू स्क्वायर. इट्स हाफ 0.08 इंटू 10 स्क्वायर प्लस हाफ 0.08 इंटू 6 स्क्वायर. तो इट्स 0.04. ये आपने कॉमन ले लिया, 10 स्क्वायर 100, 6 स्क्वायर 36, तो इट्स 136. सो दिस इज 4 बाय 100 इंटू 136. सो इट इज व्हेन यू सॉल्व it comes out 5.44 joule. इतना initial kinetic energy है. Now the final kinetic energy. In the final kinetic energy, there are two motion. One is transition, linear, and other is rotation. After colliding, after sticking the balls, it is going like this. Means it is rotating as well as linear motion also. So it's what, half m total vcm square plus half I omega square. What is the mass total? मास टोटल हमने निकाला था यहां पर कहीं पर. मास टोटल इज 0.16 प्लस 0.16 0.32. व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास, ये निकली हुई है 4 प्लस हाफ. व्हाट इज द आई, आई निकाला हुआ है आपने, ये निकाला हुआ आई 0.08. ओमेगा, ओमेगा इज देयर 2. सो दिस इज 0.16 इंटू 16 प्लस 0.04 इंटू 4. तो 0.16 इंटू 16 इज 16 टू 2.56. Yes, and 4 into 4 is 0.56 plus 4 into 4 is 0.16. 0.16, yes. So it comes out 2.72 joule. So this is your final kinetic energy.
then what is loss of kinetic energy? It's the initial minus final. What is the initial? 5.44. What is final? 2.72. It's a 2.72 joule. So this is the loss of kinetic energy. Definitely a good question for your JE Advanced. Definitely it's a good question. एक बार जल्दी से देख लेते हैं क्या क्या हुआ. दो बॉल्स आई वेलोसिटी से, वो कोलाइड भी की और स्टिक भी की. आपको फाइंड करना था लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी. उसके लिए हमने क्या किया, सबसे पहले हमने सोचा कि जब वो कोलाइड करेगी स्टिक करेगी तो इसकी जो मोशन होगी वो ट्रांसलेशन एंड रोटेशन दोनों होगी, लीनियर एंड रोटेशन बहुत होगी. तो लीनियर वाला पार्ट आपने अलग ले लिया. लीनियर वाले पार्ट के लिए आपने लीनियर मोमेंटम को कंजर्व करके सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकाली, और रोटेशन के लिए आपने एंगुलर मोमेंटम को कंजर्व करके उसकी रोटेशन वेलोसिटी निकाली, ओमेगा निकाल लिया. फिर तो सिंपल हो गया. जब आपके तो ओमेगा आ गया फिर आपके पास सिंपल हो गया. आपने इनिशियल कनेटिक एनर्जी फाइंड कर ली, और फाइनल कनेटिक एनर्जी में आपने रोटेशनल कनेटिक एनर्जी और लीनियर कनेटिक एनर्जी दोनों काउंट की. आई होप यू एंजॉयड द क्वेश्चन. इफ यू एंजॉयड द क्वेश्चन प्लीज शेयर विद योर फ्रेंड्स, बिकॉज वेन वी शेयर विद आवर फ्रेंड्स देन नॉलेज इंक्रीजेस. एंड डिस्कस दिस क्वेश्चन विद योर फ्रेंड. बाय बाय, लव यू ऑल, सी यू नेक्स्ट टाइम.